हेलो। हाँ सर, क्या हुआ है आपको? यहाँ पेन होता है, बैक पेन, एक लोअर पेन। तो पैर में पहले हल्का ऐसे दर्द था और हाथ में भंजान था, वो थोड़ा अभी नहीं है। अभी पेन है ये यहाँ से हल्का सा ये वाला पेन। और गर्दन में? गर्दन में ये यहाँ रहता है। हाँ। कभी कभी यहाँ एक पॉइंट दर्द होता है। माथे में भी आता है? एक मतलब ऐसे जैसे डॉटेड जैसा पेन फील होता है? हाँ, डॉटेड तो जैसा। कितना दिन हो गया? ये वाला तो अभी 1-1.5 साल हुआ है। ये 1-1.5 साल हो गया? वो दवाई ले रहे थे, अभी ये नहीं होता है। ये कभी मतलब मान लीजिए 2-3 महीने में एक बार होता है, ये वाला डॉट वाला। अभी ये सिर्फ ये वाला पेन। अच्छा अच्छा अच्छा, बस नहीं है। बाद बाकी चलने में, माथा घूमना कुछ? वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई कुछ प्रॉब्लम नहीं है, बस इतनी प्रॉब्लम है आपको। एक काम कीजिए, इधर में पैर कीजिए, इधर में सिर। ये जो दबा रहा हूँ मैं, इसमें पेन आ रहा? नहीं। आपका जो पेन हर वक्त रहता है ना, बीच बीच में आता है, आ जाता है? बीच में नहीं भी रहता है। मैंने हर दिन पेन नहीं रहता है? नहीं। जब पेन होता है तो एकदम जबरदस्त पेन होता है? उतना नहीं होता, अभी तो कम हो गया धीरे धीरे करके। वो कैसे कम होता है, थोड़ा दिखाने से, दवाई लेने से ही होता। अच्छा, ये सब जो दबा रहा हूँ मैं, इसमें पेन फील हो रहा है क्या? नहीं, इस साइड, लेफ्ट साइड में तो पेन है। ये सब में पेन आ रहा है? हाँ, इधर इस साइड यहाँ पे है। ये सब? हाँ, फिर थोड़ा ऊपर है। ये सब? हाँ, यहाँ पे। अच्छा, एक साइड है। हाँ, यहाँ पे है, यहाँ ये वाला है। ये जो, और कमर वगैरह में कुछ नहीं है? यहाँ पे है, इसमें इधर साइड। ये सब में पेन आता है? इस साइड नहीं है, राइट साइड कहीं पेन नहीं है। इसमें तो क्या पैर में भी जाता है? ऐसे दबाने से पेन आ रहा है? जब भी जाते हैं डॉक्टर दवा दे देता, बस आराम मिल जाता थोड़ा बहुत, लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन नहीं होता ना क्या? दवा से कोई आराम नहीं दे देता है। कैसे? कैल्शियम की दवा, कुछ एक्सरसाइजेस वगैरह डॉक्टर साहब बताए थे क्या? जिस जो जो डॉक्टर को दिखाए थे वो बताए थे, पैर वाला ऐसे करके पकड़ के रखना। तो इससे कोई खास आराम नहीं मिला? बहुत ज़्यादा होता है। ये वाला यहाँ दवा, यहाँ पे लगता है। यहाँ पे थोड़ा पेन? हाँ। अब एक काम कीजिए, पैर को दबा के थोड़ा पकड़िए। पैर? हाँ, ये सब चलिए जोर से लंबा सांस लीजिए। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। दबा, लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। और एक बार छोड़िए, जाने दीजिए, जाने दीजिए।
वो चल ये जगह आपका पेन था ना चेंज होता है। ठीक अब लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, आएगा, छोड़िए, और एक बार छोड़िए, और एक बार हाँ जी। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, और बस सीधा लेट जाइए। एकदम रिलैक्स छोड़िए, छोड़िए, सांस लीजिए, अब तक दोनों तरफ है, नहीं दोनों इधर ये वाला और ये वाला, ये दोनों, ये जगह है, ये वाला है, ये वाला क्या है? ये वाला पेन है। हाँ, वैसे ही ना कुछ 19-20 हुआ, ये कुछ 19-20 हुआ ना, वैसे ही वैसे ही बन रहा है अभी। वैसे ही है। लूज एकदम से छोड़ दीजिए, लंबा सांस छोड़िए, और एक बार छोड़िए, और एक बार और थोड़ा उठ जाइए, शाबाश, और थोड़ा सा लेग इनका बीच है थोड़ा सा। आपका राइट साइड प्रॉब्लम है ना, लेफ्ट साइड। अब सीधा खड़ा होते नहीं क्या, थोड़ा सा ऐसे हो जाते खड़े खड़े, अब ये थोड़ा ये सब मत, पूरा स्ट्रेट खड़े रहिएगा। जो भी ऐसे खड़े रहते ना, तो उनका जो पैर ढीला छोड़ता है वो हल्का होता है, जो पैर के ऊपर शरीर का वेट रहता है तो थोड़ा सा पेल्विस इनसाइड घुस जाता है। देखेंगे, छोड़िए, पैर ढीला छोड़िए, देख रहे हैं, ये ज़्यादा नहीं जा रहा, क्यों इसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर आता है। नहीं, इसके ऊपर देते हैं हम। देखिए घूम गया पूरा, हम इसके ऊपर प्रेशर नहीं, लेकिन अभी एक्सरसाइज, अभी जो आपका प्रॉब्लम आ रहा है, ये देखिए, ये हल्का आप छोड़ते हैं, ये पूरा इसलिए घूम जा रहा है, और इसके ऊपर प्रेशर रहता है, लूज रखिए,
देखिए ज़्यादा घूम नहीं गया। इसमें हल्का सा यहाँ भी दर्द रहता है। अच्छा, ऊपर पट्टे को पकड़ लीजिए, ऐसे करके लंबा सांस लीजिए। और एक बार। अच्छा, घुटने में भी पेन है? इसमें नहीं, इसमें ये यहाँ पे है, कभी होता है ऐसे, ऐसा नहीं है देखो। अच्छा ठीक है, सोलिए। ऐसा नहीं है कि हमेशा रहता है। अच्छा ठीक है, पैर फोल्ड कीजिए, ये पैर फोल्ड कीजिए, ये पैर फोल्ड कीजिए। हाँ, सीधा सीधा लूज छू, पैर एकदम लूज, लंबा सांस। पैर लंबा। इसको लॉक रखिएगा, लो रखिए, सारी जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। और ऊपर सांस रोकिएगा मैं। जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। और ऊपर पैर लंबा कीजिए। आप शरीर को ढीला रखिए, पूरा इसको उठा दीजिए। यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से शरीर को लूज, लंबा सांस उठाइए और उठाइए। पैर फोल्ड मत कीजिए, पैर फोल्ड मत कीजिए। लंबा सांस, लंबा सांस, छोड़िए, छोड़ दीजिए। फिर आप नहीं था, लंबा सांस, छोड़िए, छोड़ दीजिए। आपका इस साइड पेन था ना? इसको फोल्ड कीजिए, फोल्ड रखिए। हाँ, इसको थोड़ा पकड़ के उठाइए, इसको थोड़ा पकड़े, लंबा सांस, छोड़िए, और एक बार छोड़ दीजिए। अब सीधा लेट जाइए। लंबा सांस, उठने मत दीजिएगा, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़ दीजिए। पकड़े रहिए पट्टे को, लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। ये पैर पट्टे को पकड़ लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए।
अब देखिए क्या करने से पेन होता है, उठ के बैठ जाइए। अब गर्दन में जो पेन था या कमर में जो पेन था वो सब हाथ घुमा के चल के देख लीजिए। ये वाला तो है अभी। कहाँ पर पेन होता है? ये वाला पर्टिकुलर ये जगह पर्टिकुलर नहीं होता है, इसमें जो लंबा होता है। लंबा होता था। ये है, ये वाला भी है। हाँ। अच्छा ठीक है, देखिए घुमा के देख लीजिए और कहाँ कहाँ। पैर उठा लीजिए, बस छोड़ जाने दीजिए, जाने दीजिए। लूज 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 ये वाला है। वो वाला नहीं, आप वो बैक साइड वाला, उसका मैं अभी तक काम किया नहीं। आपका गैस का प्रॉब्लम जबरदस्त है ये जगह तो। हाँ। ये गैस का तो 1 महीने से बिल्कुल नहीं है। चलाते थे। इधर लगे तो लगना। आप मेरे शरीर के ऊपर पूरा बोझ दे दीजिएगा। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, शरीर छोड़ दीजिए, शरीर छोड़ दीजिए। और एक बार हो गया। नहीं नहीं हुआ नहीं, पकड़े नीचे नीचे नीचे। देखिए अभी करने से ये वाला जो अभी करे ना, हाँ हाँ, तो ये वाला पेन बहुत ज्यादा है इस साइड। इस साइड में ये वाला पेन जैसे आप दबा रहे हैं यही तो पेन रहता है। ये अभी जैसे थोड़ा हो गया ना, फिर से बढ़ दवा करें। नहीं अब दवाई नहीं, छोड़ दीजिए, बैठ जाइए। ये हाथ यहाँ मत फंसाइए। कहाँ से छोड़ देना। आप देखिए, इसको ऐसे घुमा के रखिए, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। नहीं ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे करिए, जस्ट ऐसे। हाँ शाबाश, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। आ रहा वैसे ही ना, हल्का हो गया। लग रहा है कितना कितना परसेंटेज हल्का लग रहा है? 100 में 70 60 50 के आसपास है। 50% हल्का लग रहा है। हाँ, वो कभी नॉर्मली भी नॉर्मल। देख लीजिए क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज।
आता है दर्द। इधर आ रहा है। ऐसे इधर। करने से यहाँ से थोड़ा सा ये थोड़ा अंदर से थोड़ा- अंदर तरफ। हाँ, थोड़ा सा ऊपर से। ये जगह हाँ ये ठीक इनसाइड पेन आ रहा है। हाँ अब देखिए वो एक्चुअली मसल स्पज़म है आपका, बहुत मसल स्टीफ है, उतना प्रेशर नहीं आ रहा। जब भी मैं वो आप थोड़ा तो हल्का तो फुल्का। बताइए। तो सर ये जो एडजस्टमेंट अभी मैं आपको किया, हाँ पहले से कितना आराम मिला? पहले से काफ़ी आराम मिला। तो ये सर ये मैंने आपका कितना 1 साल ना 1.5 साल बोले आप? हाँ 1.5 साल हो गया। 1.5 साल मैंने 1.5 साल के पहला आपका सीटिंग है नहीं? हाँ ऐसे ही। पहला सीटिंग है, पहला तो दिखाई जैसे तो ये नहीं तो- कायरोप्रैक्टिक जो है सेटिंग हाँ, ये है तो पहला है। पहला सीटिंग है। तो हाँ। 1.5 साल का पहला सीटिंग में आपको लगभग बहुत आराम मिल गया। तो पूरा ऐसे तो आराम मिल रहा है। तो सर पहले भी आपके ऊपर कोई ऐसा कायरोप्रैक्टिक का टेक्निक से कोई ट्रीटमेंट दिया था? नहीं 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 ऐसा कुछ पहली बार हुआ। सर आप कहाँ के हैं? हम तो राजस्थान। राजस्थान से हैं। सर यहाँ आप कोई नौकरी वगैरह करते हैं क्या? हाँ अच्छा ठीक है। तो व्यूअर्स आप मैंने फिलहाल बंगाल में हैं, लेकिन ये राजस्थान से में रहते हैं और इनको जो है पहला सीटिंग में इनको लगभग 70% आराम मिला, जो इनका कहना है। तो जो व्यूअर्स मेरे चैनल देख रहे हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, हर कोई देखते हैं लेकिन कमेंट्स नहीं करते, तो मैं चाहता हूँ कि प्लीज़ कमेंट्स दें, जैसा भी लगे जो भी लगे, अच्छा हो बुरा हो कमेंट्स दें, वरना आपका कमेंट्स ही मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। ओके थैंक यू।